सत श्री अकाल जी, मैं आपका डॉक्टर सुरेंद्र सिंह भाट। आज हम बात करेंगे अनदर हैबिट के बारे में, जो है ब्रक्सिज्म। ब्रक्सिज्म होता है कि अनकॉन्शियसली जब आप अपने दांतों को क्लेंच करते हो, ठक ठक मारते हो, आपको खुद को पता नहीं लगता, बट जो आपके साइड पे होते हैं उनको उसकी आवाज़ आती है दांतों के आपस में बजने की। जैसे सर्दी में आप ठक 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 दांत मारते हो, वैसे आवाज़ आती है। तो बेसिकली इसमें मेन इससे नुकसान क्या होता है, आपके दांतों को घिस जाते हैं, सारे दांत घिस जाते हैं, जिसको हम एट्रीजन बोलते हैं। उसके बाद आपका ये जो जॉइंट है, ये जॉइंट स्टिफ हो जाता है। स्टिफ होने के कारण इसमें दर्द रहता है। उसके बाद इसका सीवियर क्या है कि आपका मुंह खुलना तक कम हो जाता है, मतलब कि आप पूरी तरह मुंह नहीं खोल पाते हो। और इस चीज़ में नुकसान क्या रहता है, अगर आप इसको जल्दी से जल्दी नहीं ठीक करवाते तो ये चीज़ आपके सारे दांतों को घिस देगी और फिर वो उतना ही कॉस्ट बढ़ जाएगा। एज सुन एज़ पॉसिबल इसका हल हमें कोई ना कोई ढूंढना चाहिए। उसके लिए आपको अपने डॉक्टर को विज़िट करना है, ठीक है। और इसके मेन कारण क्या रहते हैं, सबसे पहला तो ये कि आप जो इवनिंग में कैफ़ीन ले रहे हैं उसको कम करें, स्ट्रेस को कम करें। और कुछ ऐसी मेडिसिन होती है जिनके कारण ये बढ़ता है, जैसे कि सीजर्स की मेडिसिन और उसके अलावा डिप्रेशन की मेडिसिन, तो एक्सेट्रा इन सब चीज़ों से इसकी इंक्रीमेंट होती है। तो बाकी आप विज़िट करें हमें स्माइल्स में डेंटल क्लिनिक, पठानकोट। थैंक यू।